Everyone, welcome back to my channel, and those who all are new, hi, my name is Shadeepa and thanks for visiting my channel. Please subscribe to my channel by clicking on the red subscribe button below and बगल में एक बेल आइकन है उसे भी हिट करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। और कोई वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर देना और शेयर कर देना। So in today's video, I will be talking about a particular product. The product is this one. This is Nature's Essence Acne Magic Clear Skin Gel Face Wash. So product I have discovered from Purple recently. Not recently, it has been 1 month since I'm using this particular face wash. This is not at all sponsored by the brand. So मैंने इसको जैसे ही पर्पल पे देखा ये वाले फेस वॉश को, मैंने तुरंत इसको परचेस कर लिया and it is quite affordable. It is for ₹75 only and the quantity is 65 ml. So by the name Nature's Essence, मुझे लगा कि बिल्कुल भी नेचुरल होगा. So as you all know कि मेरा स्किन एक्ने प्रोन है एंड ऑयली है, so इसीलिए मैं सब कुछ नेचुरल एंड कोशिश करती हूँ कि कोई भी केमिकल प्रोडक्ट यूज ना करूँ, सब कुछ अच्छा हो, नेचुरल हो एंड जिससे कि कोई साइड इफेक्ट्स ना हो. So इसीलिए मैंने इसको देखते ही तुरंत परचेस कर लिया एंड दिस फेस वॉश इज स्पेशली फॉर एक्ने प्रोन स्किन टाइप. सो अगर आपका भी एक्ने प्रोन स्किन है देन कीप ऑन वॉचिंग. सो गाइस आप देख सकते हो ये फेस वॉश कुछ इस तरह के ट्यूब में आता है. तो नेचर्स एसेंस एक न्यू ब्रांड है एंड मैंने आज तक कभी किसी यूट्यूबर को इससे पहले इस ब्रांड के बारे में बात करते हुए कभी नहीं सुना. मुझे पता भी नहीं था कि ये वाला ब्रांड एग्जिस्ट भी करता है कि नहीं. तो मैंने जैसे इसको पर्पल पे देखा तो मैंने इसको परचेस कर लिया. अभी तो इनके बहुत फेस पैक, फेस मास्क एंड ऑल अवेलेबल है, लेकिन मैंने यही वाला पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स पहले ट्राई करने का सोचा क्योंकि मेरा एक्ने है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं इसको ट्राई करूं. एज वी ऑल नो दैट जिनका भी ऑयली स्किन टाइप होता है उनको हमेशा जेल बेस्ड फेस वॉश यूज करना चाहिए. सो ये क्लेंजर है, जेल बेस्ड क्लेंजर. सो मैं इसको 1 मंथ से ज्यादा हो गया यूज कर रही हूँ, इसलिए मैं आपके साथ इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में बताने वाली हूँ. सो ये क्लेम करता है दैट इट बैलेंसेस ऑयल प्रोडक्शन, किल्स एक्ने कॉजिंग बैक्टीरिया एंड प्रिवेंट्स फर्दर ब्रेकआउट्स. आप देख सकते हो यहाँ पे डिटेल में मेंशन किया हुआ है. मैं नाइट टाइम में इसको यूज करती हूँ. सो इसका जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल भी रनी नहीं है, वाटरी नहीं है, थोड़ा सा थिक कंसिस्टेंसी है, लेकिन जेल बेस्ड है. ये बिल्कुल भी फोमिंग फेस वॉश नहीं है, इन जेल बेस्ड है. सो आपको एक कॉइन साइज लेना है, अच्छे से अपने फेस को क्लेंस करना है एंड इसमें कुछ ज्यादा फ्रेग्रेंस भी नहीं है, माइल्ड फ्रेग्रेंस है. सो अगर आपका फ्रेग्रेंस से भी आपको अगर इश्यू है, लेकिन इस वाले स्मेल से आपको आई डोंट थिंक कि आपको ज्यादा कुछ प्रॉब्लम होगा. टॉकिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर फेस वॉश, ये कैसे वर्क करता है. सो आपको थोड़े पिंपल्स आते होंगे, थोड़े से ब्रेकआउट्स होते हैं, छोटे बम्स होते हैं, देन दिस फेस वॉश विल डेफिनेटली वर्क फॉर यू. क्योंकि मुझे जब छोटे छोटे पिंपल्स दाने आते हैं तब मैं इस फेस वॉश को जब यूज करती हूँ तो ये एक काम एंड सूदिंग इफेक्ट करता है, देता है एंड इसको यूज करने के बाद जो मेरा स्किन है बिल्कुल भी ड्राई आउट नहीं होता है. सो ये मेरे स्किन को सॉफ्ट भी रखता है एंड एक्सेस ऑयल को भी क्लियर कर देता है. लेकिन अगर आपको पस्ट्यूल्स का प्रॉब्लम, मतलब जिस पिंपल्स जिसमें पस होते हैं वैसा इश्यू है, देन ये आप फेस वॉश काम नहीं करेगा. क्योंकि ये छोटे छोटे एक्ने और पिंपल बम्स के लिए होता है, ज्यादा ब्रेकआउट्स होते हैं एंड पस वाले ब्रेकआउट्स होते हैं, देन दिस फेस वॉश इज नॉट एट ऑल फॉर यू. आपको कुछ और फेस वॉश ट्राई करना चाहिए. छोटे पिंपल्स आने के लिए काफी हेल्पफुल है, आपका काफी हद तक ये पिंपल प्रिवेंट करता है. एंड ब्लैकहेड्स की बात करें तो ब्लैकहेड्स से रिमूव नहीं करता है क्योंकि इसमें कोई भी स्क्रबिंग पार्टिकल्स नहीं है. सो इससे ब्लैकहेड्स एंड ऑल व्हाइट हेड्स ऑब्वियसली रिमूव नहीं होगा. एंड हाँ, ये अपने अच्छे से जो फेस में ऑयल होता है उसको अच्छे से क्लियर कर देता है. अकॉर्डिंग टू प्राइस रेंज ₹75, ये काफी अच्छा फेस वॉश है. एंड इट इज सेड दैट एक्ने मैजिक जेल फेस वॉश. ऐसा मैजिक कुछ नहीं है, आपको लगातार यूज करना है, देन आपको डिफरेंस दिखने को मिलेगा. इट इज अ नॉर्मल क्लेंस. हाँ, दिस इज टोटली पैराबेन फ्री, कोई केमिकल्स भी नहीं है. तो अगर टीनेजर हो तो भी आप यूज कर सकते हो. तो मुझे ये फेस वॉश बहुत अच्छा लगा है क्योंकि मुझे ज्यादा वो पस्ट्यूल्स वाले ब्रेकआउट्स नहीं होते. मुझे पस्ट्यूल्स का प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपको पस्ट्यूल्स का प्रॉब्लम है एंड बहुत मोटे मोटे ब्रेकआउट्स होते हैं, देन दिस फेस वॉश इज नॉट एट ऑल फॉर यू. ये आपके
फेस पे काम नहीं करेगा। तो ये चीज ध्यान में रखना। अदरवाइज एज अ नॉर्मल क्लेंजर यू कैन यूज दिस। और एक बात, अगर आप मेकअप के बाद इसको यूज करना चाहते हैं तो प्लीज इसको यूज नहीं करें, क्योंकि ये आपके मेकअप को क्लीन अच्छे से नहीं करेगा। आपको उसके लिए फोमिंग अच्छा सा फेस वॉश चाहिए। सो ये वाला फेस वॉश आप इन द मॉर्निंग टाइम आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि लाइट वेट है एंड जेल है, तो अच्छे से मॉर्निंग के जो ऑयल प्रोडक्शन होते हैं उसको अच्छे से क्लीन कर देगा। लेकिन अगर आप इससे मेकअप को रिमूव करने के बाद अगर आप इसको फेस को क्लीन करना चाहते हो देन ये वाला काम नहीं करेगा। आपको अच्छा सा फेस वॉश यूज करना है। और अगर आप मेकअप नहीं कर रहे देन इट इज ओके, आप इसको यूज कर सकते हैं। सो दैट्स इट फॉर टुडेज रिव्यू। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए देन मेक श्योर टू गिव दिस अ थम्स अप एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर ऑफ योर लवली सेल्फ, स्टे एट होम एंड स्टे सेफ। बाय।